अपडेट हो गई है लड़कों की क्रश। जी हाँ, सही सुना आपने। तृप्ति डिमरी ने संदीप रेड्डी वांगा के फिल्म एनिमल में रणबीर कपूर के साथ अपने इंटीमेट सीन को लेकर सुर्खियां बटोरी हैं। एक्ट्रेस को फिल्म में उनकी परफॉर्मेंस के लिए काफी तारीफें भी मिल रही हैं। इस बीच फिल्म के रिलीज के 3 दिनों के भीतर इंस्टाग्राम पर उनके फॉलोअर्स 2 गुने हो गए हैं। रणबीर कपूर के साथ उनके इंटीमेट सीन फिल्म के रिलीज के बाद से तेजी से वायरल हो रहे हैं और हर तरफ उनकी तारीफ हो रही है। फैंस ने ऑन स्क्रीन जोड़ी पर खूब प्यार बरसाया है। इसके साथ ही तृप्ति को अब नेशनल क्रश भी कहा जा रहा है। उनके कई फोटोज पर ऐसे कमेंट्स आए हैं जिनमें कहा गया कि लड़कों ने अब अपनी क्रश को अपडेट कर लिया है।